हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप। और सबसे पहले स्वागत है आपका सभी लोगों का। और अभी आया हूँ मैं हीरो के शोरूम पर। आज छुट्टी भी थी तो मैंने कहा चलो बाइक सर्विस कर लेते हैं आज। हेलो दोस्तों, सर्विस भी हो गई है बाइक की। और अभी हूँ मैं महपालपुर के शिव मूर्ति में। और यह है शिव मंदिर, काफ़ी प्राचीन मंदिर है। यह महपालपुर जयपुर हाईवे पे है। और आपको कभी दर्शन करने हो भगवान शिव शंकर के तो आप भी आ सकते हैं यहाँ महपालपुर में। और यहाँ पर राधा कृष्ण की भी मूर्ति है। और ये सामने बड़ी सी पीतल की मूर्ति, ये भोलेनाथ शिव भोले शंकर की हैं। जय हो भोलेनाथ। और ये श्री रामचंद्र जी सीता माता की मूर्ति है यहाँ पर। और ये है सामने राधा कृष्ण। जय हो राधा कृष्ण, जय श्री राम सीता माता। और ये बड़ी सी मूर्ति जो है वो ये है भोलेनाथ शिव शंकर की। और ये सामने है इंदिरा गांधी एयरपोर्ट।